नमस्कार। मध्य प्रदेश में नौतपा के 7वें दिन भी तेज आंधी बारिश का अलर्ट जारी है। मौसम विभाग ने भोपाल समेत 21 जिलों में चेतावनी दी है। शनिवार को पीएम मोदी भोपाल आ रहे हैं। उनके कार्यक्रम स्थल पर बारिश से बचाव के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। भारी बारिश से बचने के लिए पंडाल के आसपास सीवेज सिस्टम बनाया गया है। आंधी बारिश का अलर्ट भोपाल, सीहोर, विदिशा जैसे कई जिलों के लिए है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक ये मौसम 3 जून तक रहेगा, लेकिन हीटवेव की कोई आशंका नहीं है। कई जिलों में शुक्रवार को भी अच्छी बारिश हुई। आपकी राय क्या है? कमेंट करें।